Bismillah ar-Rahman ar-Rahim, dear students, assalamu alaikum. Statistics for Commerce, BS Commerce 4 semester, GCMS, Temangara del Lower, lecture number 3. Chapter hamara hai presentation of data. Outlines of the lecture are: number 1st, classification; number 2nd, distribution; number 3rd, aims of classification; basic principle of classification. These are the outlines of the lecture, today's lecture. Classification and its types. What is classification? Classification is defined as the process of dividing a set of observation or objects into classes or groups in such a way that number 1st, observation or objects in the same class are similar. To classification kya cheez hai? Classification asal mein categorization hai, ki agar hum data ko divide kare different classes mein ya different sets mein, different tables wagaira mein, to uski nature ke mutalliq, uski jo hai nauiyat ke mutabiq usko hum divide karenge, to isko hum classification kehte hai. Uski jo iska jo lafz hai classification, isse bhi aapko pata chalta hai ki what is classification. To classify the things, to divide the things into different groups according to their nature, this is called classification. So classification is defined as the process of dividing. Ye ek amal hai jisme hum taqseem karte hai data ko into a set of observations or objects, jisme observation ka jo set se matlab cheez hai ya observation hai ya objects wagaira jo bhi hai individuals hai, into classes, different classes mein isko hum divide karte hai ya groups mein divide karte hai in such a way that is tarike se ki number 1st, observations or objects in the same class are similar. कि अगर हम इसको डिवाइड इस तरह करेंगे कि एक ही क्लास में जो ऑब्जेक्ट्स या ऑब्जर्वेशन आते हैं वो सिमिलर्स होंगे नेचर में, ठीक है, वो एक दूसरे के साथ मुशाबिहत रखेंगे, तो इसको हम क्लासिफिकेशन कहेंगे. नंबर 2nd, किस तरह क्लासिफाई करेंगे? ऑब्जर्वेशंस और ऑब्जेक्ट्स इन ईच क्लास आर ग्रुप आर डिफरेंट फ्रॉम द ऑब्जर्वेशन और ऑब्जेक्ट्स इन अदर क्लासेस आर ग्रुप्स. दो मुख्तलिफ किस्म के क्लासेस या दो मुख्तलिफ किस्म के ग्रुप्स में जो चीज़ें पड़े हैं, जो चीज़ें मौजूद हैं, वो एक दूसरे से मुख्तलिफ होंगी, ठीक है. ऐसा नहीं होगा कि एक किस्म की चीज़ें हैं वो कुछ एक ग्रुप में और कुछ दूसरे ग्रुप में, नहीं. सारी चीज़ें जो एक दूसरे के साथ सिमिलरिटीज रखते हो तो एक ही ग्रुप में होगी, बाकी उससे जो डिफरेंट है वो दूसरे ग्रुप में हम डालेंगे, ठीक है. तो ये क्लासिफिकेशन है. Now classification and its types. Types of classification. So types of classification तीन किस्म के हैं. One way classification जिसमें हम सिर्फ एक ही क्राइटेरियन के बारे में बताते हैं या एक ही क्राइटेरियन के मुताबिक उसको क्लासीफाई करते हैं. When a data are sorted according to one criterion only, it is called simple or one way classification. For example, आप students के को classification उसकी classification करते हो, ठीक है, according to tallness, according to its height. तो ये सिर्फ एक जो है मतलब क्राइटेरिया हो गया, तो उसको हम वन क्लासिफिकेशन कहेंगे, ठीक है, वन वे क्लासिफिकेशन. और अगर आप एक किसी क्लास की क्लासिफिकेशन कर रहे हो लेकिन क्राइटेरिया आपने दो ले लिए है, उसमें हाइट भी है, उसमें एज भी है, ठीक है, इस तरह उसमें अगर आप हाइट भी ले ले, एज भी ले ले और वेट भी ले ले, मतलब दो से ज़्यादा ले, तो फिर उसको हम मैनिफोल्ड क्लासिफिकेशन कहेंगे. तो टू वे क्लासिफिकेशन में डेटा आर सॉर्टेड अकॉर्डिंग टू टू क्राइटेरिया, इट इज़ कॉल्ड टू वे क्लासिफिकेशन. सिंपल है इसका डिफिनेशन. नंबर 3rd, मैनिफोल्ड क्लासिफिकेशन व्हेन अ डेटा आर सॉर्टेड अकॉर्डिंग टू सेवरल क्राइटेरिया, ठीक है, दो से ज़्यादा लेते हो आप, देन इट इज़ कॉल्ड मैनिफोल्ड क्लासिफिकेशन. तो क्लासिफिकेशन हम मुख्तलिफ किस्म एस्पेक्ट्स की बुनियाद पर कर सकते हैं. तो अगर क्राइटेरिया जो है वो एक है तो वन वे, अगर दो है तो टू वे, अगर उससे ज़्यादा है तो फिर हम उसको मैनिफोल्ड क्लासिफिकेशन कर सकेंगे. डिस्ट्रीब्यूशन. डिस्ट्रीब्यूशन असल में हम फ्रिक्वेंसी के मुताबिक, मतलब एक चीज़ ज़्यादा है कम है, मतलब उसकी हैसियत के मुताबिक जब हम डेटा को डिस्ट्रीब्यूट करते हैं तो इसको हम डिस्ट्रीब्यूशन कहते हैं. अरेंजमेंट ऑफ डेटा अकॉर्डिंग टू द वैल्यूज़ ऑफ अ वेरिएबल्स. एक वेरिएबल्स की वैल्यूज़ के मुताबिक जब इसका हम अरेंजमेंट करते हैं या करेक्टरिस्टिक ऑफ अ वेरिएबल करेक्टरिस्टिक इज कॉल्ड अ डिस्ट्रीब्यूशन, इसको हम डिस्ट्रीब्यूशन कहेंगे. जिस तरह हम फ्रिक्वेंसी डिस्ट्रीब्यूशन कहते हैं, एक चीज़ ज़्यादा आता है बास कम आते हैं, उसके मतलब उसको हम उसके नवियत से उसको हम डिस्ट्रीब्यूट करते हैं. हर चीज़ को लिखते हैं फिर उसकी फ्रिक्वेंसी लिखते हैं, फिर दूसरा चीज़ आइटम लिखते हैं फिर उसकी फ्रिक्वेंसी लिखते हैं, या वेट लिखते हैं या उसकी अहमियत वगैरह लिखते हैं, तो इसको हम कहेंगे डिस्ट्रीब्यूशन, ठीक है. क्लासिफिकेशन में इस बात को हम नहीं देखते और डिस्ट्रीब्यूशन में इस बात को हम मद्देनज़र रखते कि कौन सा चीज़ ज़्यादा है कौन सा चीज़ कम है वगैरह वगैरह. डिस्ट्रीब्यूशन के भी फिर टाइप्स है. नंबर 1st है स्पेशल और जियोग्राफिकल डिस्ट्रीब्यूशन.
When the defining variable is expressed in terms of location, is called spatial or geographical distribution. अगर हम इसको इस तरह डिस्ट्रीब्यूट करते हैं तो जो डिफाइनिंग वेरिएबल है अगर वो एक्सप्रेस किया जाता है किस चीज़ की में लोकेशन इस कॉल्ड स्पेशल. अगर वो लोकेशन इन टर्म्स ऑफ लोकेशन मतलब ये एक जियोग्राफिकल करेक्टरिस्टिक्स किसी चीज़ के बारे में हम बताते चले कि फलाना चीज़ का एरिया इतना है, फलाना चीज़ का रकबा इतना है, ठीक है, उसमें आबादी इतनी है वगैरह वगैरह, जियोग्राफिकल उसका आबो हवा है वगैरह इस तरह है, शदीद है या नरम है, तो इसको हम जो स्पेशल डिस्ट्रीब्यूशन कहेंगे, ठीक है, या जियोग्राफिकल डिस्ट्रीब्यूशन कहेंगे. अगर उसको हम उसमें हम क्या वेरिएबल क्या ले लें, वेरिएबल हम उसमें लोकेशन ले लें, ठीक है. Temporal distribution, when the defining variable is expressed in terms of time, is called temporal distribution. अगर जो defining variable है distribution में उसको हम express करें in terms of time, तो इसको फिर हम temporal distribution कहेंगे. इसमें ज़्यादातर बातें time के लिहाज से होंगे, ठीक है. अच्छा, तो ये दो किस्म थी distribution की. अब what is the aims of classification? Classification के मकासद क्या है? तो classification मकासद ये है, number first, to reduce the large set of data to an easily understood summary. ठीक है, कि हम एक लार्ज सेट ऑफ डेटा जो इसमें बहुत मतलब एक लार्ज डेटा होता है उसको हम क्लासिफाई करते हैं, तो क्लासिफिकेशन की वजह से वो मतलब समराइज हो जाती है, तो हम फिर इजीली उसको अंडरस्टैंड कर सकते हैं. तो इसका एक मकसद ये है. दूसरा मकसद ये है, टू डिस्प्ले द पॉइंट्स ऑफ सिमिलरिटी एंड डिसिमिलरिटी, कि उसमें जो पॉइंट्स है सिमिलरिटी और डिसिमिलरिटी उसको डिस्प्ले किया जाए, उसको वाजह किया जाए, ठीक है. तो एक मकसद इसका ये है कि उसको हम तरीके से क्लासीफाई करते हैं तो फिर हमें पता चलता है कि इसमें सिमिलरिटीज़ क्या है और डिसिमिलरिटीज़ क्या है, ठीक है. टू सेव मेंटल स्ट्रेन बाय एलिमिनेटिंग अनसर्टेन अननेसेसरी डिटेल्स, ठीक है, टू सेव मेंटल स्ट्रेन, ताकि हम अपनी जो दिमाग का मतलब कुव्वत है, जो मेहनत है उसको बचा सके, मतलब अपना मेहनत थोड़ा कम कर सके बाय एलिमिनेटिंग अननेसेसरी डिटेल्स. हम इसको क्लासीफाई करते हैं तो जो अननेसेसरी गैर ज़रूरी मालूम है डिटेल्स है उसको हम एलिमिनेट करते हैं कि इसकी ज़रूरत नहीं. तो क्लासीफिकेशन में ये भी होता है कि जो चीज़ों की ज़रूरत नहीं उसको हम एलिमिनेट करते हैं, उसको खारिज करते हैं, उसको हटाते हैं क्लासिफिकेशन से, तो हमें ज़्यादा डेटा सेव करना नहीं होता, मेमोराइज नहीं होता, तो हमें थोड़ी मेहनत की ज़रूरत फिर पड़ेगी क्लासिफिकेशन के बाद, ठीक है. नंबर फोर्थ, टू रिफ्लेक्ट द इम्पॉर्टेंट एस्पेक्ट्स ऑफ डेटा. डेटा डेटा के जो इम्पॉर्टेंट एस्पेक्ट्स है, जो इम्पॉर्टेंट चीज़ है, मतलब उसके एस्पेक्ट्स है, उसको हम मुनाकिस करें, रिफ्लेक्ट करें, उसको हम उठाएं, उससे उसको हमें पता चलेगा कि इस डेटा में इम्पॉर्टेंट एस्पेक्ट्स ये है, ये है, ये है, एक्सेट्रा, ठीक है. टू प्रिपेयर द ग्राउंड फॉर कंपेरिजन एंड इन्फ्रेंस. हम जो है इसका मकसद, क्लासिफिकेशन का मकसद ये एक ये भी है कि हम इसको क्लासिफाई करके इसमें डेटा को कंपेयर भी कर सकते हैं और उससे रिजल्ट्स भी ले सकते हैं, नतीजा भी ले सकते हैं. तो इसको भी टू प्रिपेयर द ग्राउंड मतलब एक ग्राउंड बनाता है एक क्लासिफिकेशन हमारे लिए, इस चीज़ के लिए, कंपेरिजन के लिए और रिजल्ट के लिए, इन्फ्रेंसेस के लिए. Now what is the basic principle of classification? तो classification की basic principle है, उसके तहत अगर हम classification करें तो वो ज़्यादा मुफीद होगा. The classes into which the data are to be divided should be mutually exclusive. मतलब जिस classes में आप data divide कर रहे हो तो दोनों classes जो है एक दूसरे से mutually exclusive हो, मतलब ऐसा ना हो कि एक data एक ही class में भी है और दूसरी class में भी है, नहीं, इस तरह नहीं होगा, दोनों में मुश्तरक कोई चीज़ नहीं होगी. And no overlap should exist, means उसमें कोई overlapping नहीं होगी, इस तरह नहीं होगा कि एक क्लास में भी कोई डेटा है और वो दूसरी क्लास में भी मौजूद है, तो वो म्यूचुअली एक्सक्लूसिव होगी बिटवीन सक्सेसिव क्लासेस, ठीक है, जो सक्सेसिव क्लासेस हम लेते हैं उसमें डेटा जो है वो ओवरलैप नहीं करेगा. द क्लासेस शुड बी ऑल इंक्लूसिव एट इंक्लूड्स ऑल द डेटा. जितनी भी क्लासेस आप लेते हैं वो ऑल इंक्लूसिव होगी. इंक्लूसिव किस तरह होगी कि उसमें तमाम जो डेटा अंडर कंसिडरेशन है वो आप क्लासेस में डिवाइड करके ये इस बात का जो है आप ख्याल रखोगे कि कहीं पर डेटा रह ना जाए. तो तमाम क्लासेस में जितना भी डेटा है वो ओवरऑल डेटा मतलब उसमें ले चुके होंगे, ठीक है. As far as possible, the conventional classification procedure should be adopted. जहाँ तक मुमकिन हो तो हम क्लासिफिकेशन प्रोसीजर जो है वो कन्वेंशनल यूज़ करेंगे, जो पहले से चला आ रहा है, ठीक है, इसमें हम टेबल बनाते हैं वगैरह वगैरह, तो वही कन्वेंशनल तरीका हम यूज़ करेंगे.
The classification procedure should not be so elaborate as to lead to trivial classes, nor it should be so crude as to concentrate all the data in one or two classes. ये classification procedure हो ये इतना मतलब वो elaborate भी मतलब इतना क्या है पेचीदा भी नहीं होना चाहिए कि हम जो है trivial classes तक जाए. मतलब आप परस कर एक data है उसको आप divide करते हैं classes में, और for example number of data 100 है और number of classes भी 100 है. हर एक class में आपने एक एक डेटा लिया, तो ये एक पेचीदा प्रोसीजर है. एक पेचीदा मतलब आपने एलिब्रेशन किया, एक पेचीदा क्लासिफिकेशन किया कि 100 डेटा है और आपने 100 क्लासेस लिए, तो इसका भी हमें फ़ायदा नहीं. या 100 डेटा है और आपने 80 क्लासेस लिए, या 100 डेटा है और आपने 50 क्लासेस लिए, तो ये थोड़ा पेचीदा बन जाता है. ठीक है, तो इस तरह भी नहीं होना चाहिए. एंड इट शुड बी नॉट सो क्रूड, और इस तरह ये डेटा खाम भी नहीं. क्रूड मीन्स खाम माल, जो हम कहते हैं जो रॉ मटीरियल होते हैं खाम माल. इतना मतलब वो आसान भी नहीं होना चाहिए टू कंसंट्रेट ऑल द डेटा एंड टू आर वन आर टू क्लासेस. इतना आसान भी नहीं होना चाहिए कि आप अगर आपके साथ 100 डेटा है और उसको आप 50 डेटा एक ही क्लास में डालते हो और 50 डेटा अदर क्लास में, सिर्फ दो क्लास बनाते हो या सिर्फ तीन क्लास बनाते हो. तो हम डेटा की नेचर को देखेंगे कि डेटा कितना लार्ज है या कितना स्मॉल है, तो उसके मुताबिक हम इसको क्लासेस में डिवाइड करेंगे. तो न तो क्लासेस ज़्यादा होने चाहिए ना बिल्कुल कम होने चाहिए. ठीक है, अंदाजे के मुताबिक हम क्लासिफिकेशन करेंगे. तो ये चीज़ें बार बार देखो, ठीक है, और इसको समझो. इंशाल्लाह नेक्स्ट लेक्चर में हम फिर टेबुलेशन के बारे में पढ़ेंगे कि व्हाट इज़ द टेबल एंड व्हाट इज़ द डिफरेंट टाइप्स ऑफ टेबल्स एंड पार्ट्स ऑफ द टेबल, इंशाल्लाह.